हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे कॉमन कोल्ड के बारे में। अब बात करते हैं इनके सिम्टम्स। फीवर, बुखार आना, रनी नोज, नाक से पानी आना, कफ, खांसी होना, सोर थ्रोट, गले में खराश, हेडेक, सिर दर्द होना और वीकनेस देखने को मिलती है। अब बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट में। ट्रीटमेंट के लिए सिट्राजिन टैबलेट का यूज करते हैं। लिवोसेट एम टैबलेट जो मोंटीलुकास्ट और लिवोसिट्राजिन के कॉम्बिनेशन से बनी होती है। अगर पेशेंट में बुखार की शिकायत है तो पैरासीटामोल टैबलेट देते हैं।